अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं सजाद अली टेकपीडिया से। दोस्तों, आजकल लोग व्लॉगिंग के लिए स्मार्टफोन्स और डीएसएलआर इस्तेमाल करते हैं। ऑडियो रिकॉर्डिंग के लिए भी वो ऐसा एक्सटर्नल माइक यूज करते हैं जो कि स्मार्टफोन्स और डीएसएलआर के ऊपर फिट हो सके। अगर मैं आप लोगों के सामने रोड माइक की एग्जांपल दूं, उसके माइक बहुत ही ज्यादा जबरदस्त हैं। ऑडियो क्वालिटी में बहुत ही ज्यादा अच्छे माइक रोड कंपनी इस टाइम बना रही है, लेकिन इसकी रेंज तकरीबन 25 से 30 हजार रुपए से स्टार्ट हो रही है। तो जो स्टार्टर्स होते हैं, जिनके पास ज्यादा बजट नहीं होता, वो ऐसा माइक ढूंढ रहे होते हैं जो कि सस्ता और अच्छा होता है। तो इसी प्रॉब्लम को देखते हुए आज मैं आप लोगों के सामने बोया का BY-MM1 माइक को टेस्ट करूंगा। आज हम उसकी ऑडियो क्वालिटी को भी चेक करेंगे। ये रहा बोया का BY-MM1 माइक, जो कि सस्ती रेंज में एक बहुत ही ज्यादा जबरदस्त ऑप्शन है। ऑडियो क्वालिटी भी इसकी बहुत ज्यादा जबरदस्त है। सामने की तरफ इसका सेंसर लगा हुआ है और बैक साइड के ऊपर यहाँ पर हम 3.5mm जैक के जरिए स्मार्टफोन्स या डीएसएलआर के साथ इसको कनेक्ट कर सकते हैं। इसमें कोई सेल नहीं लगता, कोई इसके अंदर बैटरी नहीं लगी हुई। ये है इसकी विंड स्क्रीन जो कि इसके माइक के ऊपर लगती है। इसका फायदा ये है कि अगर आप एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो इसके ऊपर जो हवा लगती है उसका इम्पैक्ट माइक के ऊपर नहीं आता। ये है माइक का होल्डर। यहाँ पर हम माइक को लगा सकते हैं और यहाँ नीचे की तरफ यहाँ से हम स्टैंड के साथ इसको कनेक्ट कर सकते हैं। इस वायर को TRR केबल कहते हैं। ये वाली जो स्पेसिफिक वायर है डीएसएलआर और बोया का BY-MM1 माइक के लिए है। और ये जो दूसरी TRR केबल है, ये स्मार्टफोन्स और बोया का BY-MM1 माइक के लिए है। तो इसका फर्क आपने लाजमी याद रखना है ताकि आपको किसी किस्म की भी कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो अब मैं माइक को सेटअप करने लगा हूं। इसके बाद मैं आप लोगों के सामने इसका प्रॉपर टेस्ट करूंगा। ये रहा बोया का BY-MM1 माइक और ये रही विंड स्क्रीन। अब मैं इस विंड स्क्रीन के अंदर इस माइक को फिट करने लगा हूं। ये इस तरीके से बहुत ही आसानी से फिट हो जाएगा। ये रहा इसका होल्डर। अब मैं यहाँ पर इस होल्डर को फिट करने लगा हूँ माइक के ऊपर ही। तो विंड स्क्रीन और होल्डर लगने के बाद माइक की कुछ इस तरीके से शेप हो जाती है। अब आप इसको स्मार्टफोन और डीएसएलआर के ऊपर फिट करके प्रॉपर तरीके से व्लॉगिंग कर सकते हैं। अब मैं इसको प्रॉपर तरीके से टेस्ट करने लगा हूं। इस वक्त जो आप मेरी वीडियो देख रहे हैं वो एक स्मार्टफोन के जरिए मैं बना रहा हूं। पोको X3 इसका मॉडल है और जो ऑडियो है वो भी इसके बिल्ट इन माइक के जरिए ही आप मेरी सुन रहे हैं। अब मैं इसको इसी के साथ ही टेस्ट करने लगा हूं। तो मैं स्मार्टफोन वाली ही केबल TRR केबल मैं इसके साथ इसको कनेक्ट करूंगा। ये मैंने इसके साथ इसको कनेक्ट कर दी है। अब मैं इसको स्मार्टफोन के ऊपर लगा के आप लोगों के साथ इसकी ऑडियो क्वालिटी शेयर करता हूं। इस वक्त मैंने बोया का BY-MM1 माइक पोको X3 के ऊपर फिट तो कर दिया है, लेकिन अभी कनेक्ट नहीं किया। इस वक्त भी आप मेरी जो ऑडियो है वो पोको X3 के बिल्ट इन माइक के जरिए ही सुन रहे हैं। तो अब मैं माइक को स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट करने लगा हूं। तो अब मैंने बोया का BY-MM1 माइक पोको X3 के साथ कनेक्ट कर दिया है। अब आपको मेरी ऑडियो क्वालिटी में भी बहुत ज़्यादा फर्क महसूस हो रहा होगा। बोया का BY-MM1 माइक स्टार्टिंग के व्लॉगर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी रेंज वाला माइक है, बहुत ही ज़्यादा सस्ता है। इसकी प्राइस पाकिस्तान में 2,500 रुपए से लेकर 3,000 रुपए तक है। मार्केट में ये आपको 4,000 रुपए से 5,000 रुपए तक भी मिल जाएगा, लेकिन अगर आप प्रॉपर रिसर्च करेंगे तो ये आपको 2,500 रुपए से 3,000 रुपए तक मिल जाएगा। उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलिएगा। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियोस मिलती रहें। फिलहाल के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज।